आज तो किस्मत चमकने वाली है। शेरा वाली जोता वाली के दर्शन, श्री सीताराम जी लक्ष्मण जी के दर्शन, शिव जी के दर्शन, गणेश जी के दर्शन, पंडाल के दर्शन, खाटू श्याम के दर्शन, नंदी बाबा के दर्शन और बजरंगबली के दर्शन। और मेले में तरह तरह की चीजें देखेंगे, बहुत ही मजा आने वाला है। स्ट्रीट वॉकिंग करेंगे, आज डिफरेंट तरीके का वीडियो होने वाला है ये। और भाई बहुत अच्छी लाइटनिंग साइटनिंग देखने वाले हैं, झूले शूले देख करके, और बहुत अच्छी तरह से इंजॉय करने वाले हैं, बाजार देखने वाले हैं। हेलो ब्यूटीफुल पीपल, आपका बहुत बहुत स्वागत है काव्या केएसबी यूट्यूब चैनल पर और एक नई वीडियो पर। और ये बहुत ही अच्छी वीडियो होने वाली है, बहुत इंजॉय करने वाले हैं हम लोग। केवल वॉकिंग करेंगे, स्ट्रीट वॉकिंग, और देखेंगे बहुत फेमस जगह। देखने से ज़्यादा इन्जॉयमेंट होता है कि हम कुछ छोटी छोटी जगह देखें, उनके पंडाल देखें और कैसे यहाँ की एक्टिविटी होती है। फेमस चीज़ें तो हर कोई देखता है और फेमस चीज़ें तो सभी को पता ही होती हैं, लेकिन जो गली मोहल्ले के अपने गलियाँ होते हैं, स्ट्रीट होते हैं जो सजाए गए होते हैं, उनकी छवि और उनका एक अलग ही आनंद होता है देखने का। तो आज हम देखते हैं, ये देखिए बच्चों के लिए हैं ये जो लगाते हैं मुखौटे, एक दूसरे को डराते हैं, एंजॉय करते हैं। भाई बचपना तो बहुत ही सुंदर, एक कहते हैं वो बचपना का जीवन बहुत सुंदर होता है। तो और ये यहाँ पर ये पंडाल लगा हुआ है, इसके अगल बगल में मिठाइयों की दुकानें भी लगी हुई हैं, तरह तरह की दुकानें भी हैं जो सेल में भी लगी हुई हैं नवरात्रि और दीपावली के उपलक्ष्य पर। और बहुत अच्छा से ये पंडाल लगा हुआ, वो बहुत दूर तक है। हम यहाँ पर वॉकिंग करते हुए जा रहे थे ताकि लास्ट में है हम माता मैया के दर्शन कर सकें। माता मैया से याद आया, हम देखिए छोटी छोटी जगहों में भी बहुत ही प्रसिद्ध और प्राचीन मंदिर हुआ करते हैं जिनकी मान्यता बहुत होती है, क्योंकि शहर तो अब बसे हैं, पहले गांव रहे होंगे। तो सोचिए कितने पुराने ये मंदिर जो आज अच्छी तरह से बन गए हैं, तो इनके भी हम दर्शन करेंगे और सभी देवी देवताओं के अच्छी तरह से दर्शन करेंगे और आनंद उठाएंगे। भाई छोटी मोटी जगहों में जो आनंद होता है ना, जो एंजॉयमेंट होता है ना, वो बड़ी बड़ी जगह में मुश्किल ही मिलता है। बहुत ही लंबा पंडाल है ये, बहुत अच्छी तरह से सजाया हुआ है आसपास से और बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत सुंदर सुहावना मौसम भी हो रखा है, क्योंकि शाम से बादल हो रखे हैं और लगता है कि सुबह बारिश भी आएगी। खूबसूरत शारदीय मेले, नवरात्रि का मेले का सभी एंजॉय कर रहे हैं अपने अपने हिसाब से, अपने अपने कैपेसिटी के हिसाब से लोग जगहों में जाते हैं और वहाँ पर एंजॉय करते हैं। यहाँ पर बच्चों का झूला है, बहुत ही एंजॉय कर रहे हैं बच्चे भी, और एंजॉय कीजिए। तब तक मैं कुछ खरीदारी कर लेती हूँ। मंदिर के दर्शन करना ना भूलें। सो फ्रेंड्स, मैं मार्केट एंजॉय करती हूँ और आप भी करिए मेरे साथ में। और यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो कृपया सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें। फिर मिलते हैं किसी एक नई वीडियो के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, खुश रहें। बाय बाय।